Hello everyone, welcome back. I hope you are keeping healthy and safe. Today we are going to discuss a very important topic in advertising, which is advertising budget. Right, so what we are going to study in advertising budget is the meaning, what factors influence advertising budget, what are the different approaches to set advertising budget. Then within the two approaches which is present, we have different methods using which we can set the advertising budget. We will see them. And last is, how do you allocate the budget? So let's start. Advertising budget means the total amount which is to be spent on advertising during a particular financial year and its allocation to the specific operations. So you know, organization is one entity. It has different departments. Then different departments have different activities to be done. So advertising is part of marketing department, as we have stated numerous time. And when the marketing department gets the budget, it has to allocate the budget to different activities, advertising being one of them. Then in advertising you have to allocate. So here we have allocation. So you have to allocate to different sub activities which comes under the advertising department. So we will see all these things in detail now, one by one. All this, the total process comes under setting up of advertising budget. So why is budget important? It is important because your objectives are influenced and limited by the budget. So you may have, you know, high targets and high hopes that with our ad we will reach millions of people, we will have this celebrity. But then if you do not have the budget, you cannot do that. So when you are setting the objectives, budget is one of the constraint which you need to take into consideration. Then it is not that a budget is made by only a big company or an MNC. It is equally important for all size and for all types of companies. And of course it can lead to failure or success. So if your company is not having enough market share, and if your objective is to increase the market share, but you do not allocate proper budget to your advertising, then how you are going to achieve your objective? You may have a good product, you may have priced it properly, it may be better than competitors, but if you are not advertising and communicating it to your audience properly, your audience is not getting that message, how your product will succeed? So it is very important that advertising receives the budget so that it can fulfill the objectives you are setting. Right? Another issue in advertising budget is that we discuss whether advertising budget is an expense or an investment. Right? So what do you think, whether it is expense or investment? If you're studying finance, you know that it goes into P&L. Advertising expenses are considered as the current business expense. Jis saal mein incur kiya jata hai, usi saal mein hum usko account karte hain. Right? But do you think it is the right approach? Some experts say that it should be treated as investment. Why? Because just like plant and machinery is a fixed asset and you depreciate it over a period of time because it is giving you long-term benefit, similarly, when we are incurring expenditure on advertising in a particular year, we are reaping the benefits in long run also. So if your brand is getting established, if you are earning goodwill through your advertising, it is a long run benefit that you are getting. So some people say that it should be treated as investment, but as of now it is treated as current business expense and it is accounted in the year in which it is incurred. Jis saal mein aap kharcha kar rahe ho, usi saal mein usko account kiya jata hai. So very important question if you are studying in UG or PG. This is like a standard question which comes, that what factors are to be considered while setting up the advertising budget. Jab aap advertising budget banate ho to aapko kin kin cheezon ka dhyan rakhna hai. So let us see one by one. The first one is the stage of product life cycle. If you are a student of marketing, PLC is a very important topic, you would be studying it there.
सो आप किस स्टेज पर हो प्रोडक्ट लाइफ साइकिल के, उस पर डिपेंड करता है कि आपका मार्केटिंग एंड इन टर्न आपका एडवर्टाइजिंग कितना हैवी होगा या कितना हल्का होगा। अगर आप नए नए एंट्री कर रहे हो मार्केट में तो आपको हैवीली एडवर्टाइज करना पड़ेगा। अगर आप एक एस्टैब्लिश ब्रांड हो तो आपको इतना हैवीली एडवर्टाइज नहीं करना पड़ेगा। सो देयर आर डिफरेंट यू नो रिसर्चेस एंड डिफरेंट स्टडीज विच गिव यू डिफरेंट आइडियाज एज टू हाउ व्हाट शुड बी द ऑप्टिमम एक्सपेंडिचर। सो लाइक वन ऑफ द स्टडी स्टेटेड दैट अगर आप एक नई कंपनी हो तो आपको 12 से 20% ग्रॉस रेवेन्यू का मार्केटिंग पे लगाना चाहिए, और अगर आप एक एस्टैब्लिश्ड कंपनी हो तो आपको 6 से 12% लगाना चाहिए। बिकॉज एस्टैब्लिश्ड ब्रांड इज नोन बाय एवरीबडी, बट इफ़ यू आर अ न्यू ब्रांड यू हैव टू एडवर्टाइज मोर एग्रेसिवली। सो इट डिपेंड्स ऑन वॉट स्टेज ऑफ प्रोडक्ट लाइफ साइकिल यू आर इन। वी विल सी द प्रोडक्ट लाइफ साइकिल इन अ वाइल। देन सेकेंड इज मार्केट शेयर। आपका मार्केट शेयर कितना है? अगर आप एक छोटे से मार्केट में हो, अगर आप निश में हो तो आपको कम एक्सपेंडिचर करने की ज़रूरत है, लेकिन अगर आप एक स्कैटर्ड मार्केट में हो और आपका मार्केट बहुत ज़्यादा फैला हुआ है, लार्ज है, तो आपको ज़्यादा मार्केटिंग करने की ज़रूरत है। ऑल्सो अगर आप एस्टैब्लिश्ड हो तो कम ज़रूरत है। अगर आपको दूसरे कॉम्पिटिटर का शेयर अपने शेयर में लाना है, अगर आपको दूसरे जो दूसरा ब्रांड है उसके कस्टमर्स को अपना कस्टमर बनाना है तो आपको और ज़्यादा हैविली एडवर्टाइज करना पड़ेगा। सो हाउ मच मार्केट शेयर यू हैव, हाउ मच मार्केट शेयर यू वॉन्ट, योर बजट वुड डिपेंड ऑन दैट। नेक्स्ट इज इंटेंसिटी ऑफ कॉम्पिटिशन। आप जिस सेक्टर में हो उसमें कितना कॉम्पिटिशन है? अगर बहुत सारे प्लेयर्स हैं उसमें तो आपको ज़्यादा एडवर्टाइज करना पड़ेगा, अगर कम प्लेयर्स हैं तो आपको कम एडवर्टाइज करना पड़ेगा। सो इफ़ योर कॉम्पिटिशन इज़ हाई यू हैव टू प्रूव एंड यू हैव टू एडवर्टाइज, यू हैव टू प्रूव टू योर कंज्यूमर कि वो आपका प्रोडक्ट क्यों खरीदे और कॉम्पिटिटर का क्यों ना खरीदे, राइट? लेकिन अगर आपके कॉम्पिटिटर्स ही कम है इंडस्ट्री में, दो चार प्लेयर्स हैं, सो एवरीबडी वुड बी नोइंग दोज टू फोर ब्रांड्स, सो यू नीड नॉट एडवर्टाइज हैविली। नेक्स्ट इज एडवर्टाइजिंग फ्रीक्वेंसी। कितनी बार आप एडवर्टाइज करना चाहते हो, कितनी रिपीटेशन देना चाहते हो, न्यूज़पेपर में रोज़ ऐड देना चाहते हो, टीवी में हर घंटे में ऐड दिखाना चाहते हो, या पूरे दिन में एक ही बार ऐड दिखाना चाहते हो, या एक सीरियल में एक बार ऐड दिखाना चाहते हो। हाउ मच रिपीटेशन डू यू वॉन्ट फॉर योर ब्रांड? सो यू हैव सीन द लेटेस्ट ऐड ऑफ वोडाफोन आइडिया टेलिंग दैट दे हैव मर्ज एंड देयर न्यू ट्रेडमार्क इज वी। दैट ऐड सिंस इट इज़ लॉन्च्ड इज कमिंग अगेन एंड अगेन, सो द एडवर्टाइजिंग फ्रीक्वेंसी इज़ वेरी हाई। बार बार आप उस ऐड को दिखा रहे हो। वाई? बिकॉज इट इज़ अ न्यू थिंग एंड यू वॉन्ट टू कम्युनिकेट एंड यू वॉन्ट टू पुट इट इन द माइंड ऑफ कंज्यूमर्स दैट दिस वी इज़ वोडाफोन आइडिया, राइट? सो जितनी ज़्यादा आप ऐड दोगे उतना ज़्यादा आपका खर्चा होगा और उतना ज़्यादा आपको बजट चाहिए होगा। द लास्ट वन इज प्रोडक्ट डिफ्रेंसिएशन। सो इफ़ यू हैव अ ब्रांड विच इज़ एक्सक्लूसिव, आपके जैसा कोई ब्रांड नहीं है मार्केट में, देन यू आर नोन टू एवरीबडी, राइट? एंड देन यू नीड टू एडवर्टाइज लेस। बट इफ़ यू आर अ ब्रांड जिसके जैसे बड़े सारे ब्रांड्स हैं और जो सेम फंक्शंस और फीचर्स रखते हैं, देन सेलिंग योर सेल्फ इज़ अ बिगर चैलेंज एंड देन यू नीड टू एडवर्टाइज मोर, देन यू नीड टू ट्राई हार्डर टू कनेक्ट टू द ऑडियंस एंड कन्विंस देम एज टू वाई दे शुड बाई योर प्रोडक्ट एंड नॉट द अदर प्रोडक्ट विच इज़ अवेलेबल इन मार्केट। सो जितना ज़्यादा प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन है उतना ज़्यादा आपका प्रोडक्ट या सर्विस या ब्रांड यूनिक है और उतना कम आपको एफर्ट लगाना पड़ेगा थ्रू योर एडवर्टाइजिंग स्ट्रैटेजी। लेकिन अगर आप सेम हैं बहुत सारे प्रोडक्ट्स के जैसे तो आपको ज़्यादा पुश करना पड़ेगा बिकॉज यू हैव टू कन्विंस एंड इन्फ्लुएंस पीपल कि वो आपका प्रोडक्ट खरीदे। सो दीज वर द फैक्टर्स that you have to consider while you are setting advertising budget, right? So the first one, product life cycle, let us see very briefly. This is the product life cycle. It has four stages mainly. Introduction, so the x-axis is time and the y-axis is sale. We see this is a graph going like a curve. So the first stage is introduction, second is growth, then is maturity and then is decline. We will talk about this product life cycle in another video, but you need to understand
दैट ये जो चार स्टेजेस हैं प्रोडक्ट की लाइफ साइकिल हैं, प्रोडक्ट इन चार स्टेजेस के थ्रू जाता है, जैसे इंसानों की लाइफ साइकिल होती है. सो यू आर अ किड, यू आर अ टीनेजर, देन यू मेच्योर एंड देन यू आर अ सीनियर सिटीजन. वैसे ही प्रोडक्ट की लाइफ साइकिल होती है, पहला होता है इंट्रोडक्शन, वो इंट्रोड्यूस किया जाता है, फिर ग्रोथ, फिर मेच्योर हो जाता है एंड देन धीरे धीरे डिक्लाइन हो जाता है. इसके बाद भी बहुत सारे ऑप्शंस हो सकते हैं विच वी आर नॉट डिस्कसिंग हेयर. सो यहाँ पर आपको एडवर्टाइज़ करना हैविली ज़रूरी है क्योंकि आप नए हो. ग्रोथ में भी आपकी एडवर्टाइजमेंट ज़रूरी है क्योंकि आपकी सेल्स बढ़ रही हैं. मेच्योरिटी में आप एस्टैब्लिश हो चुके हो, आपका पीक आ चुका है, यू कैन यू नो स्टेबलाइज योर बजट. एंड देन डिक्लाइन में यू नीड टू डिसाइड वेदर यू आर गोइंग टू रीब्रांड योर प्रोडक्ट एंड गो स्टार्ट द कर्व अगेन, और यू हैव टू अबैंडन द प्रोडक्ट. इन केस यू आर गोइंग ऑफ विद द प्रोडक्ट देन यू नीड नॉट एडवर्टाइज इट मच. यहाँ पर एडवर्टाइजिंग खर्चा आपका फिर कम हो जाता है, राइट. सो आई होप दीज फैक्टर्स आर क्लियर टू यू. एंड मूविंग ऑन टू नेक्स्ट टॉपिक विच इज़ अप्रोचेस टू बजटिंग. वी हैव टू अप्रोचेस इफ़ यू हैव टू सेट द बजट. अब हम पढ़ रहे हैं कि हम कैसे करेंगे बजट को सेट. सो देर आर टू अप्रोचेस. फर्स्ट वन इज टॉप डाउन अप्रोच. उसके अंदर हम जो मेथड्स पढ़ेंगे वो हैं चार: अफोर्डेबल मेथड, आर्बिट्री एलोकेशन, परसेंटेज ऑफ सेल, कॉम्पिटिटिव पैरिटी. एंड सेकेंड जो अप्रोच है वो है बॉटम अप अप्रोच, जिसमें हम पढ़ेंगे ऑब्जेक्टिव एंड टास्क मेथड, पे आउट प्लानिंग एंड क्वान्टिटेटिव मॉडल. सो हम जब बजट सेट करेंगे, मैनेजमेंट को डिसाइड करना है वो टॉप डाउन अप्रोच ले या बॉटम अप अप्रोच ले. वंस यू डिसाइड द अप्रोच देन यू कैन चूज द मेथड कि आपको कौन सा मेथड लेना है इनमें से, राइट. दिस वी विल स्टार्ट इन आर नेक्स्ट क्लास वेयर वी विल अंडरस्टैंड दैट वॉट इज़ द टॉप डाउन अप्रोच एंड वॉट इज़ द बॉटम डाउन अप्रोच. सो आई होप टिल नाउ द मीनिंग एंड द फैक्टर्स ऑफ बजट आर क्लियर टू यू. And how do we set up a budget? We will discuss in our next video. Thank you and have a good day.